हमारे साथ जुड़े रहने के लिए टेक्निकल यादों को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें। क्या आप चाहते हैं कि आप अपने कीबोर्ड पे जब टाइप करें तो आपका कीबोर्ड से साउंड सुनाई दे, या फिर जब आप अपने कीबोर्ड पे टाइप करें तो आपका कीबोर्ड वाइब्रेट करे? अगर आप ये दोनों सेटिंग के बारे में जानना चाहते हैं तो मैं आज आप लोगों को ये दोनों सेटिंग के बारे में बताऊंगा। तो जिसके लिए करना क्या, आप लोगों को हमारे साथ बने रहें और वीडियो को अंत तक देखें। तो चलिए फिर आ जाते हैं हम लोग अपने फ़ोन पे। तो जैसा कि देखिए मैं अभी अपने फ़ोन पे आ गया हूँ। उसके बाद मैं अभी आप लोगों को ये दोनों सेटिंग के बारे में बताऊँगा। तो चलिए फिर हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं। तो सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे मैं व्हाट्सएप को ऑन कर लूँगा। तो ऑन कर लेते हैं। ऑन करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को किसी भी कॉन्टैक्ट पे चले जाना है। तो उसके बाद आप लोग को यहाँ पे नीचे कीबोर्ड का जो ऑप्शन दिख रहा है उस पर टाइप कर लेना है। और मैं अभी आप लोगों को कुछ भी टाइप करके दिखलाता हूँ कि मेरा कीबोर्ड अभी साउंड नहीं कर रहा है। तो देखिए आप लोग ध्यान से। तो जैसा कि आप लोग अभी देखे और सुने कि हमारा कीबोर्ड पे जब मैं टाइप कर रहा था तो कोई साउंड नहीं आ रहा था। तो इसको कैसे इनेबल करेंगे, इसके लिए आप लोग को यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा है उस पर चले जाना है। उसके बाद आप लोग यहाँ पे प्रेफरेंस का जो ऑप्शन दिख रहा है उस पर आप लोग को टैप कर लेना है। इतना करने के बाद आप लोग एक ऑप्शन खुल के आ जाएगा। तो आप लोग को सेलेक्ट करके नीचे आना है और आप लोग को यहाँ पे दिख रहा होगा साउंड ऑन की प्रेस का ऑप्शन। तो आप लोग को उसको इनेबल कर लेना है। उसके बाद वॉल्यूम ऑन की प्रेस का जो आप लोग को ऑप्शन दिख रहा है उसको आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं कि आपका कीबोर्ड कितना साउंड करे। तो मैं अभी आप लोगों को 100 पे कलेक्ट करके मैं आप लोगों को अभी ओके करके दिखलाता हूँ। तो जैसे कि मैं 100 पे कर लिया हूँ, उसके बाद ओके करके मैं फिर से कीबोर्ड पे आ गया हूँ। उसके बाद मैं आप लोगों को टैप करके सुनाता हूँ। तो जैसा कि मैं अभी आप लोगों को टैप करके सुनाया कि मेरा कीबोर्ड पे आवाज़ आ रहा है, पर इसके अलावा मेरा कीबोर्ड अभी वाइब्रेट नहीं कर रहा है। तो वो मैं कैसे कर सकता हूँ? तो जैसे कि मैं भी आप लोगों को टैप करके दिखलाता हूँ कि मेरा अभी कीबोर्ड है वो वाइब्रेट नहीं कर रहा है। तो जैसा कि आप लोग देखिए मेरा कीबोर्ड वाइब्रेट नहीं कर रहा है। इसको ऑन करने के लिए करना क्या होगा, फिर से हम लोग को सेटिंग पे चले जाना है। उसके बाद फिर से हम लोग को प्रेफरेंस पे चले जाना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग को दिख रहा होगा हैप्टिक फीडबैक ऑन की प्रेस, उसको हम लोग को अनेबल कर लेंगे। तो चलिए फिर अनेबल कर लेते हैं। अनेबल करने के बाद नीचे आप लोग को दिख रहा होगा वाइब्रेट स्ट्रेस ऑन की प्रेस, उसको आप लोग अपने हिसाब से आप लोग को जितना वाइब्रेट कराना है फ़ोन को उतना कर सकते हैं और यहाँ पे ओके कर सकते हैं। इतना करने के बाद आप लोगों को फिर से यहाँ पे आ जाना है कीबोर्ड में। उसके बाद मैं आप लोगों को फिर से टाइप करके दिखलाता हूँ। तो जैसा कि आप लोग देखें कि मेरा कीबोर्ड पे साउंड भी सुनाई दे रहा और कीबोर्ड वाइब्रेट भी कर रहा है। तो आप लोग अगर ये दोनों सेटिंग करना चाहते हैं तो आप लोग जैसा कि मैं अभी आप लोगों को बताया आप लोग इस हिसाब से कर सकते हैं। और अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।